हाय एवरीवन। तो यहाँ पे हम बना रहे हैं देसी मक्खन से घी, और ये हमारे अपने घर के गाय का मक्खन है और इससे हम शुद्ध पहाड़ी घी बना रहे हैं। तो जिस चीज़ को भी चाहिए घी कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और बाकी ये देख सकते हैं आप पूरा इसमें पानी बहुत आने लगा पूरा।